एक बार और, बस बस। सर पहले से तो काफी इम्प्रूवमेंट है अभी तो। मतलब कैसा लग रहा है, मतलब बॉडी को जब जिस टाइम फर्स्ट टाइम आए तब कैसा था और अब कैसा है? मतलब रिलीफ फील कर रहा हूँ, पहले बैठने में भी दिक्कत हो रही थी काफी। फील हो रहा है? हाँ जी। हेलो एवरीवन, आई एम केयर डॉक्टर बजरंग और ही इज माय पेशेंट। सर क्या नाम है आपका? हेमंत सिंह। ओके, क्या करते हैं सर आप? सर रिक्रूटमेंट कंसल्टेंट हूँ। ओके, क्या प्रॉब्लम चल रही है सर, बताएंगे अपना? सर मुझे कंप्रेशंस हैं और चलने में दिक्कत आ रही है। ओके, कब से प्रॉब्लम चल रही है आपको? प्रॉब्लम मुझे लगभग 1.5 साल के करीब हो गया है। ओके, क्या ट्रीटमेंट लिया आपसे पहले, थोड़ा बताएंगे? मैंने पहले तो वैसे ही करवाया था, उसके बाद फिर मुझे किसी ने सलाह किया कि आप कायरोप्रैक्टिक करवाइए। तो यहाँ स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपी वाले हैं, उनसे करवा रहा था। शुरू में कुछ फायदा हुआ था मुझे, पहले मैं वॉकर से चल रहा था तो कुछ फायदा हुआ था, लेकिन फिर वो एक स्टेज के बाद आके ओके वैसे ही है। और ठंड में ज्यादा परेशानी बढ़ गई है। और तो कोई फीडबैक नहीं मिल पा रहा आपको? नहीं। चलो देखते हैं अभी इनको पालपेट करके क्या प्रॉब्लम है। ठीक है सर, अभी देखते हैं आपको पालपेट करके ना। सीधे लेटेंगे, देखिए पालपिटेशन ट्रांसफर प्रोसेस जैसे चेक कर रहे हैं, इधर से कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको अभी। और ये वर्टिब्रा बाहर ही पेन आ रहा है आपको, इधर नहीं है ना? नहीं, ये पेन है, देखो। हाँ जी। जो हम कहेंगे उससे बाहर नहीं जाएंगे आप। लू छोड़ो, ये पेन है, देखो। इधर नहीं है ना, देखो कैसे भी दबाओ, इधर फील कीजिए, देखो ये बाहर निकला हुआ है वर्टिब्रा। हाँ जी। लूज छोड़ेंगे एक बार और, लूज लूज, बस दोबारा से लूज छोड़ो, बिल्कुल ढीला, रिलैक्स, बस। अब नहीं है ना, पूछो। अब नहीं है ना? यहाँ नहीं। वही पूछ रहा हूँ मैं, जिससे पहले अर्थ अब नहीं है। देखो वर्टिब्रा भी देखो लेवल में चला गया, सीक्वेंस। हाँ जी। ओके, ये तो आपको डेमो दिया है इसका सर्वाइकल का। लूज छोड़ेंगे अब आप, उल्टा लेटना एक बार, सर्वाइकल सेक्शन। हाथ में कोई प्रॉब्लम होता है सर आपको? हाँ जी। हाथों में कोई प्रॉब्लम होता है, कंधों में? हाँ। अरे रे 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 रे। स्पाइन प्रोसेस, सिटिंग वर्क रहता है ना आपका, तो बेड पोस्चर हो रहा है? हाँ जी सर, अक्सर लेटा रहता हूँ मैं। ओके, ये प्रॉब्लम है सर आपको। यहाँ से लंबर स्पाइन सबसेट हुआ है L4-5, इसके बाद यहाँ पे भी आता है ना? हाँ जी सर। लेग में निकलता है कोई समय? पैर में दर्द जाता है आपको? इसमें रहता है सर। ये भी पेन है, ये पेन है ना? हाँ जी। इन दोनों साइड ब्लूज हो रहे हैं, मसल स्टीफ हो रहे हैं, ये पेन ज्यादा है। लूज छोड़े बिल्कुल ढीला, बस लूज लूज, बस। लूज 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 लूज, धीरे छोड़ो, धीरे, बस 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 बस। पोलियो आता है इस पैर में ना आपके? हाँ जी। बस एक बार और, बस। पंजा सीधा हुआ ना? मुड़ रहा था ना ऐसे? सीधा लेट, एक बार और, लू छोड़ो उसको, बिल्कुल ढीला, सीधा लेट, एक बार और, बस सीधा लेट। दबाओ उनको, पहले से गर्दन नीचे रखो, बस।
साइड से खड़े हो जाएंगे, करवट लेके। छोड़ दो, दर्द तो नहीं होता ना? बस बस, कुछ छोड़ लूज, बस। साइड से खड़े हो जाएंगे। हेलो एवरीवन, अभी रहमान जी से पूछते हैं, हमारे पेशेंट हैं, इन्होंने जो कैरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट आज फर्स्ट टाइम लिया है, तो Yes, sir. अपना क्या अनुभव है सर, थोड़ा बताएंगे। सर पहले से तो काफी इम्प्रूवमेंट है अभी तो। मतलब कैसा लग रहा है, मतलब बॉडी को जब जिस टाइम फर्स्ट टाइम आए थे तब कैसा था और अब कैसा है? मतलब रिलीफ फील कर रहा हूँ, पहले बैठने में भी दिक्कत हो रही थी काफी। लाइट फील हो रहा है एकदम? हाँ जी। ओके, पेन कैसा है पहले से? पेन नहीं, अभी तो नहीं इतना फील हो रहा है। अगर 100 की बात करें तो कितनी % ठीक लग रहा है अभी आपको? 50, 60, 80 क्या है जो भी है? मोर देन 60 एटलीस्ट। 60% विदाउट मेडिसिन है? हाँ जी, हाँ जी। दूसरे क्या मैसेज देना चाहते हैं? हमारी वीडियो जो चल रही है आपका, तो उनको क्या मैसेज देना चाहते हैं जिनको ऐसी प्रॉब्लम है, ऐसी प्रॉब्लम से जो जूझ रहे हैं? सर आप कंसल्ट करें और ठीक से डायग्नोज करवाएं प्रॉब्लम, एटलीस्ट आपको प्रॉब्लम तो पता लग जाएगी कि क्या परेशानी है। बिल्कुल बिल्कुल। तो उस हिसाब से ट्रीटमेंट ठीक हो जाएगा सर। ओके, आपका ये वीडियो अपलोड कर सकते हैं यूट्यूब के लिए? बिल्कुल सर। थैंक यू सर।